अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कोकन ब्लॉग्स। दोस्तों, आज हम लेके आए हैं इंडिया का सबसे बेस्ट ब्रीडर कोटा में दोस्तों, जिसका रिज़ल्ट के साथ में बताया गया है कि इसका जैसा बाप है ऑलमोस्ट 90% बच्चे सेम अपने बाप पे गए हुए दोस्तों। और आप लोग देख सकते हैं कलर कॉम्बिनेशन, कान की लंबाई वगैरह बच्चों की, वो पूरी से पूरी बाप के ऊपर गई हुई है। वरना ऐसा बहुत ही कम ब्रीडर देखने के लिए मिलता है जिसके ऑलमोस्ट बच्चे सेम उसके ऊपर जाते हैं। लेकिन मैंने खुद दोस्तों ये पहला ऐसा ब्रीडर देखा हूँ कि इसके जितने भी बच्चे हैं वो सब बाप पे गए हुए हैं। ऑब्वियसली दोस्तों फीमेल्स तो अलग अलग रहेगी, कोई करौली रहेगी, कोई अलग रहेगी, कोई कलर में रहेगी। लेकिन जो कॉम्बिनेशन है दोस्तों, कलर का कॉम्बिनेशन है, वो पूरा सब बाप पे गया हुआ है। 21 से 22 इंच कान की लंबाई है इसकी, 40 से 41 इंच इसकी हाइट है, 8 दांत फ्रेश लगाया हुआ है दोस्तों। और इसके जो सींग की लंबाई है वो 1 फीट के करीब इसकी सींग की लंबाई है दोस्तों। एकदम ड्रिल सिक्के हैं माशाल्लाह। चीज़ देखिए दोस्तों, बहुत ही नायाब चीज़ है। जिस किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग डायरेक्टली बात कर सकते हैं दोस्तों आसाराम भाई से। आसाराम भाई का ये नंबर व्हाट्सअप पे अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे या किसी कारण उनका कॉल नहीं लग रहा है तो आप लोग इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सअप कीजिए, तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। और अगर किसी का प्लान नहीं है इसके लिए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि किसी को एक अच्छी चीज़ मिल जाएगी। और दोस्तों आप लोग खुद देख सकते हैं आसाराम भाई के हमने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए और कई लोगों को पता भी है कि उनका एक ब्रीडिंग सेटअप है जिसमें बहुत ही नायाब नायाब क्वालिटी के दोस्तों फीमेल्स है। और आज उन्होंने अपना जो मेन ब्रीडर है वो दोस्तों वो भी शो किया हुआ है। तो आप लोग खुद देखिए दोस्तों किस लेवल की क्वालिटी के दोस्तों इन्होंने जानवर रखे हुए हैं। तो जो कोई भी अगर इंटरेस्टेड है तो वो डायरेक्टली बात कर सकता है दोस्तों आसाराम भाई से। आसाराम भाई का ये नंबर व्हाट्सअप पे अवेलेबल है, तो आप लोग डायरेक्टली उनसे कांटेक्ट कीजिए। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड शेयर विथ योर ऑल फ्रेंड्स।